मुंह से निकली थूक की बूंदें छींक एवं खांसी से ज्यादा घातक। कोरोना संक्रमण से प्रसार के लिए मुंह से निकली थूक की छोटी बूंदें भी छींक या खांसने से ज्यादा घातक साबित हो सकती है। एक शोध में पता चला है कि सिर्फ बात करने से भी हवा में थूक उतनी ही बूंदें फैल सकती है जितनी खांसने या छींकने से निकलती है। इसलिए संक्रमित व्यक्ति का बिना मास्क लगाए बात करना भी उतना ही घातक है जितना खांसने या छींकने से। अमेरिका के मैरीलैंड में स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ इन बेथेस्डा में डॉक्टर हार्वे विस्टन के शोध से यह पता चला है। ज्यादा देर हवा में रहती है थूक की बूंदें। बातचीत में मुंह से निकली बूंदें छोटी होती है और ज्यादा देर तक हवा में रहती है। खांसने छींकने के दौरान मुंह से निकली बूंदें बड़ी होती है और जल्द जमीन पर गिर जाती है। बोलने वाले की आवाज तेज होने पर मुंह से निकली थूक की बूंदों की मात्रा भी ज्यादा होती है। बिना मास्क के एक ही वाक्यांश के 3 बार दोहराव के दौरान तेज आवाज में 347 और धीमी आवाज में 227 थूक के कण देखे गए। मास्क एवं बगैर मास्क के शोध किया गया। शोधकर्ताओं ने ग्रीन लेजर से तैयार एक लाइट शीट को बॉक्स के अंदर ऐसे लगाया ताकि थूक की बूंदों को हरी रोशनी में देखा जा सके। एक व्यक्ति अपना मुंह बॉक्स में बने छेद से लगाकर बोल रहा था, तो उसके मुंह से निकलने वाला थूक लेजर की रोशनी में दिखाई दे रहा था। जबकि इसी प्रक्रिया को चेहरे पर मास्क पहनाकर दोबारा देखा गया तो थूक के बूंदे हरी रोशनी में नजर नहीं आई। अब मास्क के इस्तेमाल पर मतभेद। विश्व स्वास्थ्य संगठन के निर्देशों के अनुसार स्वस्थ लोगों को मास्क पहनने की जरूरत नहीं है। सिर्फ बीमार या उनकी देखभाल करने वालों को ही मास्क पहनना चाहिए। लेकिन अमेरिका ने सभी नागरिकों को बचाव के लिए मास्क पहनने को कहा है। वैज्ञानिकों का दावा है कि बिना लक्षण वाले मरीज से मास्क पहनकर ही बचा जा सकता है। मास्क का प्रयोग करने से संक्रमण का प्रसार कम किया जा सकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।